गाइस, आई एम सलमान। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ रिंग लाइट। आज मैं इसकी अनबॉक्सिंग करूँगा, इसके अंदर क्या क्या मिलता है, क्या चीज़ें और क्या क्वालिटी है, इसका सब बताऊँगा आपको गाइस। और स्टिल ओके गाइस, स्टार्ट करते हैं वीडियो। क्वालिटी इधर भी फ्यूज है और मैं आपको एक बार ये है इसका प्लग। गाइस, मैं आपको बताने वाला हूँ अभी मेरा स्टैंड। सब आपको रेडी करके बताता हूँ। गाइस, ये पूरा मेरा लग चुका है, आप देख सकते हो। ये ऊपर नीचे सबको होता है, यहाँ से राइट या अभी में पलक लगा है। गाइस, आप देख सकते हो इसका पावर। ये ऑन किया गाइस, इसी बात में मेरे को रिमोट मिला था गाइस इसका। ये ऑफ, ये ऑन, ये डाउन। ये देखो गाइस, देख सकते हो बहुत पावर है इसमें। गाइस, इसमें देखो, इसमें बहुत सारे बटन भी हैं। गाइस, बहुत अच्छी रिंग लाइट है ये। स्टैंड बस नीचे लग जाता है। तो गाइस, मैंने आपको रिबन का बता चुका हूँ। अभी मैं आपको बताने वाला हूँ इसका स्टैंड। इसे 3 स्टैंड मिले हैं मेरे को, 3। अभी ये स्टैंड इसको जोड़ने का ऐसा तो ऐसा जॉइंट करने का जैसा चाहिए वैसा। तो इसको इधर भी लगा सकते हो आप, इधर भी। तो जोड़ दिया। गाइस, आप देख सकते हो इसमें 3 स्टाइल मिला है। और मैं आपको बताता हूँ इसका बटन। तो इधर से भी स्विच ऑफ कर सकते हैं, ऑन सकते हैं, इसमें भी कलर बदले हो सकते हैं। सब होगा अभी आपको मैं चालू करके वीडियो निकाल के बताऊँगा। गाइस, मैं सेटअप बना चुका हूँ, आप और भी अच्छा बना सकते हैं। मैं अभी तो बना चुका हूँ। तो सो गाइस, आप देख सकते हैं मेरे हाथ में वीडियो में मैंने बटन चालू किया। ये अभी से फोटो कितना अच्छा लग रहा है। ये अच्छा लग रहा है। अब मैं इसको सेट करूँगा। ऐसा भी कर सकते हो, ऐसा भी कर सकते हो गाइस। आप ऐसा करके भी वीडियो कर सकते हो, बहुत अच्छा है गाइस। परचेस करो गाइस। इसका नेट ढीला हो गया। हे गाइस, मैं अभी वीडियो निकाल के आया हूँ। रील्स, फोटो, फेसबुक वगैरह सब पे मैं अभी छोड़ने वाला हूँ। आप जाके देख लेना। तो अभी मेरे पास इसका रिबन है, मैं अभी भी शूट कर रहा हूँ वही रिंग लाइट से। सो गाइस, आप भी परचेस कर सकते हो। आप रील्स बना सकते हो, फेसबुक, व्हाट्सअप वगैरह सब कुछ में काम आएगा। ज़्यादा परचेस करनी आपको मैं ऑनलाइन का डाल दूँगा। अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट से भी ले सकते हो आप। ओके गाइस, बस इतना ही। अगले वीडियो में ज़रूर आना। सो गाइस, बाय।